आप देख सकते हैं हमारे पास में एक और कस्टमर आए हैं जो कि वीवो का ये फ़ोन लेके जा रहे हैं। विजय सर आपके लिए और गिफ्ट भी बहुत सारे हैं आपके लिए। भैया को हम ये भी देंगे, शिवलिंग भी, साथ में एयरफोन, साथ में ये अपने कृष्ण जी की मूर्ति, वो भी चांदी की, जो भैया को दे रहे हैं हम, लेमिनेशन कवर, और साथ ही ने सर आपको कैसा लग रहा है? बहुत बढ़िया लगा आपकी दुकान पर शॉप पर आके, बहुत कुछ हुआ हम आके नहीं से यहाँ पे। मज़ा आ गया आपको मजा आ लेके गया, हाँ शॉपिंग करके? मजा आ गया सर। तो वापस आओगे आप वापस? अपना आ जाना इधर ही है वैसे ही। ठीक है सर।